Hello students, so this year NMAT started from yesterday, which was 10th of October, and our students gave this, okay, and in fact there were multiple slots, okay, yesterday itself, okay, 2-3 alag alag slots se. So jo students ne ye exam diya hai, we spoke to them, okay, we understood that there were a lot of changes that came in NMAT this year, okay, aur ye changes jo hai ye aage ke, yani ki jo aane wale jo mahine hai, December tak NMAT chalega. So these changes, okay, you will see, okay, you know, I mean there's a high chance that you will see it, okay, in further NMAT exams as well. So today's video we will analyze and also look at these changes, because we are now going to update our material, our mocks with regards to the changes that has come up, jiske wajah se in fact cutoff bhi change hone ke kafi chances lag rahe hain. So let's quickly go ahead, okay, and check what are these changes, okay. And before that, a quick reminder guys that aapko 16th of October mein ye hamara session ho raha hai, which is on CAT, okay, and this is going to be a shortcut revision. Our students from IIMs, okay, so I am Kozhikode, we have Adela from there, I am Indore se, we have Sumit who is going to join in. Our faculties are going to be there. Abhijit sir, Ankur sir is going to be there. So this session is going to be on Zoom. This is going to be a free of cost session. So make sure ki aap ye session ke liye register kar lo. The link is given to you in the description. So that ek mahine pehle CAT se jo bhi shortcut techniques ki revision hai, usko kaise karte hain, what are these techniques, all of this you will get to know. And make sure that aapne channel ko subscribe bhi kar liya, so that you are getting all the updates on a regular basis. Coming to the point of pattern. Now NMAT ne apna paper pattern change nahi kiya है as such, okay, the number of questions, okay, and the amount of time per section जो था, ये तो as it is अभी भी वही है. अगर आप देखोगे 36 36 36, this is not changing, and this 28 50 to 40, okay, this is also not, you know, changing this year. But what is changing is within the section, यानी कि language section के अंदर हम बात करेंगे, तो वहाँ पे उन्होंने काफी changes लाए हैं. Similarly, logical reasoning के अंदर भी उन्होंने कुछ changes लाए हैं, which is going to change the cutoffs for this year. Okay, now coming to this point, okay, if you see here, okay, यहाँ पे आपको दिख रहा है that word language skills जो हैं, okay, this is total of, okay, यहाँ पे RC के 8 questions हो गए हैं, जो कि normally 12 questions आते थे. So out of 3 RCs now they have reduced it and made it 2 RC, जो थोड़ा बहुत ये लोग snap की तरह देख रहे हैं. Snap में तो RC हटा ही दिया था, okay. बट यहाँ पे हमको दिख रहा है कि यहाँ पे उन्होंने आरसी कम किया है, ओके. वर्बल ग्रामर ऑब्वियसली फिर यहाँ पे चीजें इंक्रीज हो जाएंगी. अगर आप कॉन्स की बात कर रहे हो, डेटा इंटरप्रिटेशन वाज नो, आई मीन नॉर्मली 12 क्वेश्चन, बट यहाँ पे 8 क्वेश्चन हो गया है, एंड दिस हैज इंक्रीज, ओके. ये भी आपको जो है ये 20 नहीं है, ये 20 से ज्यादा हो गए हैं इनफैक्ट, ओके. सो ओवरऑल इफ यू सी दैट दिस इज समवेयर अराउंड 24 क्वेश्चन, ओके, हैव गॉन हियर. सो 24 26 क्वेश्चन हो गए, यानी कि कॉन्स के क्वेश्चन बढ़ गए हैं, ओके, एंड डेटा इंटरप्रिटेशन के क्वेश्चन डिक्रीज हो गए हैं, ओके. Now coming to the logical reasoning part, okay, logical reasoning में जो प्योर लॉजिकल रीजनिंग थे ये आपको दिख रहा है कि रिड्यूस हो गया है, एंड वर्बल रीजनिंग यानी कि जो क्रिटिकल रीजनिंग थे इसके क्वेश्चंस इंक्रीज हो गए हैं, ओके. सो दिस इज गोइंग टू बी, ओके, यू नो द वन ऑफ दोस मेजर थिंग्स, ओके, दैट लुक एट द ब्रेकअप, ओके, द ब्रेकअप हैज डेफिनेटली चेंज, ओके, दिस प्रोबब्ली, ओके, यू नो दिस 20 इज नॉट द नंबर हियर, यहां पे ज्यादा क्वेश्चंस आए थे, ओके. सो हियर यू विल सी दैट, ओके, समवेयर अराउंड 25 और 26 क्वेश्चंस इन फैक्ट आए थे. सो कॉन्स डेफिनेटली हैज इंक्रीज्ड, ओके. सो विद इन द सेक्शन जैसे मैंने कहा कि जो टाइप ऑफ क्वेश्चंस है उनके अंदर चेंजेस आए हैं, एंड बिकॉज ऑफ दिस, ओके, द कट ऑफ दिस ईयर, ओके, इज डेफिनेटली गोइंग टू चेंज. Now coming to the details of this, okay, अगर आप language skills में जाओगे, RC as I said, okay, now this 4 questions have reduced here. अब ये जो 4 questions reduced हुए हैं, obviously this has gone to the other areas. But parajumble is as it is, okay, 4 questions जो पहले आए थे वैसे ही इस बार भी आए हैं. Analogies has increased, okay, so analogies हमने आपको अलग से list दिया है in our NMAT material, non-CAT material में analogy की list दी है, वहां से please analogy पढ़ के जाओ, because analogy normally 6 से ज्यादा नहीं आते थे, but this year we see that, okay, up to 8 analogies have come up here. Similarly, in fill in the blanks also the number of questions has increased here, okay. In fact, fill in the blanks में जो मल्टीपल ब्लैंक्स थे यहाँ पे काफी लंबे लंबे फिल इन द ब्लैंक्स आ रहे थे, ओके. सो आई मीन इट वाज नॉट ओनली वन वर्ड, ओके, इट वाज लाइक अ सेंटेंस, ओके, व्हिच वाज मिसिंग एंड यू हैव टू फिल इन द सेंटेंस फॉर दैट, ओके. सो दैट वाज अगेन अ न्यू टाइप, ओके, दैट वी सॉ हियर. फिल इन द ब्लैंक्स, प्रीपोजिशन एंड स्पॉट द एरर में भी नॉर्मली 5-6 क्वेश्चन होते थे, एक दो क्वेश्चन यहाँ पे भी इंक्रीज हो गए हैं. सो पॉइंट क्या है यहाँ पे, देखो क्या होगा, पहले बात लोगों की आरसी क्योंकि ज्यादा आदत है तो कट ऑफ क्लियर कर, कट ऑफ को ना जो नॉर्मली था कि वर्बल में ज्यादा आरसी आ रहा है या 3 आरसी 12 आरसी आ रहे हैं, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन बहुत क्विकली सॉल्व होते हैं. सो डेफिनेटली नाउ स्टूडेंट्स विल बी एबल टू अटेम्प्ट मोर, ओके, जहां पे वो 3 आरसी में से एक ही अटेम्प्ट कर पाते, दो उनको फ्लूक करना पड़ता था, तो यहाँ पे अब वो शायद एक ही फ्लूक करेंगे और अब वो ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाएंगे. सो डेफिनेटली लैंग्वेज के कट ऑफ जो है, वर्बल सेक्शन का कट ऑफ जो है वो इंक्रीज होगा, इसके काफी चांसेस हैं, ओके. कमिंग टू द लॉजिकल रीजनिंग पार्ट, अगर हम यहां पे देखेंगे, अगेन ओवरऑल दिस नंबर ऑफ क्वेश्चंस इफ यू सी हैज रिड्यूस्ड, ओके, बिकॉज़ यहां पे
इनपुट आउटपुट इटसेल्फ ओके यूज्ड टू बी टू सेट्स, तो कम से कम 8 क्वेश्चंस इनपुट आउटपुट पे आते थे, जो कि इस बार सिर्फ और सिर्फ एक ही इनपुट सेट आया है। तो यहाँ पे भी जो जो इसका कह सकते हैं कि अटेम्प्ट्स लोगों के इंक्रीज होंगे, लोग इनपुट आउटपुट उतना ज्यादा नहीं अटेम्प्ट कर पाते थे, बट अदर देन दैट ओके ऑल द अदर क्वेश्चंस ओके वर प्रीटी मच ओके ऑन द सिमिलर लाइंस ओके। ये जो यहाँ पे 4 क्वेश्चंस इन्होंने इनपुट आउटपुट का रिड्यूस किया है, दिस दे हैव एडेड इन द वर्बल रीजनिंग, यानी कि क्रिटिकल रीजनिंग, यानी कि जो लॉजिक के 2 पार्ट आते हैं ओके, इसके अंदर हम जब एनालिटिकल रीजनिंग के बाद हम क्रिटिकल रीजनिंग देखेंगे, वहां पे आपको दिखेगा कि ये 4 क्वेश्चन वहां पे इंक्रीज हुए हैं। ओके सो डेफिनेटली अगेन हियर ओके गुड न्यूज कि इनपुट आउटपुट रिड्यूस हुआ है, तो यहाँ पे आपके कट ऑफ ओके फिर से इंक्रीज हो सकते हैं। कमिंग टू द वर्बल रीजनिंग पार्ट ओके, कि यहाँ पे अगर आप देखो कि ओवरऑल दिस हैज रीच्ड ओके, सो सम स्टूडेंट्स टोल्ड मी 20 क्वेश्चंस, सो सम स्टूडेंट्स टोल्ड मी 22 क्वेश्चंस, सो ओवरऑल ये 18 क्वेश्चन से ज्यादा नहीं आते थे ओके, बट दिस ईयर नो वन हैज गॉट लेस देन 20 क्वेश्चंस इन दिस सेक्शन ओके, दिस इज अ पार्ट ऑफ द लॉजिकल रीजनिंग सेक्शन ओनली, रिमेंबर दैट ओके। अब यहाँ पे ऑब्वियसली ओके जब चीजें इंक्रीज हुई है, नाउ पीपल हैव नॉट प्रैक्टिस्ड वेल ऑन क्रिटिकल रीजनिंग विल फाइंड इट डिफिकल्ट, बट द डिफिकल्टी लेवल ओके यू कैन सी अ लॉट ऑफ क्वेश्चंस वर ऑन इजी लेवल, यहाँ पे आपको दिख रहा है कि ऑलमोस्ट ओके आउट ऑफ द 20 क्वेश्चंस मोर देन हाफ ऑफ द क्वेश्चंस वर इजी लेवल ऑफ क्वेश्चंस हियर व्हिच यू कैन डेफिनेटली डू इट ओके। तो यहाँ पे लोगों को एक्यूरेसी में यहाँ पे चैलेंज नहीं आ रही, पीपल ऑफ दिस ओपिनियन की सर इजी क्वेश्चन है, भले ही उन्होंने क्रिटिकल रीजनिंग इंक्रीज कर दिया है, बट ओके इट इज स्टिल इजी एंड यू कैन डू गुड हियर ओके। सो दिस इज देयर ओके, एंड देन कम्स द कॉन्स पार्ट। कॉन्स में ओवरऑल इफ यू सी द फोकस ऑन एरिथमेटिक ओके, परसेंटेजेस दिख रहा है, कंपाउंड इंटरेस्ट के क्वेश्चन आए आपको, टाइम एंड वर्क आया, प्रॉफिट एंड लॉस आया आपको, यहाँ पे रेशियो प्रोपोर्शन आया है आपको, तो अगर मैं यही देखता हूँ, आप लुक एट द नंबर ऑफ क्वेश्चन हियर ओके, यहाँ पे कुछ 5 क्वेश्चन, ये 6 क्वेश्चन और ये 4 क्वेश्चन, यानी कि ऑलमोस्ट 10 क्वेश्चन तो एरिथमेटिक पे आए हैं ओके एंड अंडरस्टैंड, और 8 क्वेश्चंस डेटा इंटरप्रिटेशन पे आए हैं, यानी कि 18 क्वेश्चंस काइंड ऑफ यू कैन से कि अरिथमेटिक और कैलकुलेशंस पे ही हैं, क्योंकि डेटा इंटरप्रिटेशन इज नथिंग बट अगेन परसेंटेज रेशियो एवरेजेस यही सब के कैलकुलेशंस उस पे होते हैं। सो 18 क्वेश्चंस ओके इज प्योरली डिपेंडेंट ओके ऑन टॉपिक्स रिलेटेड टू अरिथमेटिक ओके, एंड दैट इज अगेन गुड साइन बिकॉज यहाँ पे आप अच्छा स्कोर कर सकते हो ओके। एंड देन द अदर एरियाज ओके जहाँ पे आपको दिख रहा है कि भाई डेटा सफिशियंसी था ओके, प्रोबेबिलिटी था, इक्वेशन थे, नंबर सिस्टम थे ओके, ऑल ऑफ दैट ओके वॉज अ पार्ट ऑफ द रेस्ट ऑफ द क्वेश्चन, बट येस हियर ऑल्सो स्टूडेंट्स कैन डू गुड ओके बिकॉज ओके अ मेजर पार्ट इज गोइंग टू बी डिपेंडेंट ऑन एरिथमेटिक। सो ओवरऑल इफ यू लुक एट द कट ऑफ, लास्ट ईयर 76 था लैंग्वेज का कट ऑफ, 71 और 70 था कौन से कट ऑफ, यहाँ पे दिक्कत यहाँ पे ये दिख रहा है कि देखो लैंग्वेज के कट ऑफ आपको दिख रहा है कि डेफिनेटली इंक्रीज होते हुए दिख रहा है, लॉजिकल रीजनिंग भी थोड़ा सा इंक्रीज होते हुए दिख रहा है और कॉन्स भी थोड़ा सा इंक्रीज होते हुए दिख रहा है, स्लाइट इंक्रीज दैट वी कैन सी इन ऑल ऑफ दीज सेक्शन ओके। सो ओवरऑल कट ऑफ भी थोड़ा सा इंक्रीज हो सकता है, सो मेक श्योर कि आपके एनमैट के लिए आप सही मटेरियल से प्रैक्टिस करो, द मटेरियल दैट वी आर गोइंग टू अपडेट ओके, द मॉक्स दैट वी आर गोइंग टू अपडेट यूज दैट ओके, सो दैट ओके यू आर मोर यू नो स्पेसिफिकली प्रिपेयरिंग फॉर एनमैट एग्जाम, एंड दैट इज ऑल गाइस दैट वी हैव इन दिस सेक्शन हियर, बट वी विल बी हैविंग मोर सच वीडियोस ओके कि आपको क्या करना चाहिए, यू नो व्हाट मोर डिटेल्स दैट यू कैन ब्रिंग इन टू योर एनमैट एग्जाम ओके, मोर सच कंटेंट इज गोइंग टू कम ऑन आवर चैनल, मेक श्योर दैट यू हैव सब्सक्राइब्ड इट, ऑल द बेस्ट।